ये क्या हो गया? ये तो क्रैश हो चुका है। चलो ये क्या? वाह, ये तो बस है। बस में विद्यार्थी लोग हैं और ये बस कहीं जा रहा है। बस कहाँ जा रहा है? चलो चलो बस बस। ओह माय गॉड, ये क्या हो गया? बस तो पानी में गिर चुका है। तो जेसीबी को बुलाना पड़ेगा। ओह माय गॉड, ओह नो, ये क्या हो गया? ओह ये क्या? एक और गाड़ी यहाँ पर खड्डे में गिरा हुआ है। इसमें तो बहुत सारे गाड़ियाँ हैं। इसमें कुछ है। इसमें तो ओह माय गॉड, ये क्या? इसमें तो डायनासोर है। डायनासोर भी इसमें फंसा हुआ है। चलो हमें सबसे पहले जेसीपी को बुलाना पड़ेगा। जेसीपी कहाँ है? जेसीपी कहाँ है? जेसीपी कहाँ है? ये रहा जेसीपी। ओह नो, चलो जेसीपी चलो, तुम्हारा जरूरत है। चलो इसे निकालना है। जेसीपी आ रहा है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अब जेसीपी निकालेगा बारी बारी से सबको। चलो जेसीपी तुम निकालो इसको। अब जेसीपी इसको निकालेगा। चलो जेसीपी तुम इसको निकाल दो। हाँ, बस तो बच गया है। बस बच चुका है। चलो बस, अब तुम यहाँ से चले जाओ। बस चले जाओ चले जाओ चले जाओ। तो बस यहाँ पे लग जाओ। बच्चा चल चुका है। अब ये क्या? अब इसको भी निकालना है। ओ नो, अब ये कैसे निकलेगा? चलो जेसीपी आ गया, जेसीपी आ गया, टेंशन मत लो, जेसीपी आ चुका है। चलो जेसीपी तुम इसको भी निकाल दो। ये लो ये लो ये लो, निकल गया निकल गया निकल गया। ओह माय गॉड, ये तो फिर से चला गया। चलो कोई बात नहीं, फिर से ट्राई करते हैं। अब क्या खबर, जेसीपी पीछे वाले से ट्राई करते हैं। ये बड़ा, इसका बहुत बड़ा आकार है। चलो इससे खींच कर देखते हैं। चलो आ जाओ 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 आ जाओ। ये क्या? आ गया आ गया आ गया आ गया। ओह माय गॉड, बच चुका है। इसमें तो डायनासोर जख्मी हो चुका है। डायनासोर को क्या करना पड़ेगा? चलो डायनासोर तुम चले जाओ, ड्राइवर इसको लेकर चले जाओ, इलाज करवा हॉस्पिटल में। चलो तुम चले गए। अब इसका तो कुछ उपाय लगाना पड़ेगा। यहाँ पर तो बहुत बड़ा गड्ढा है। चलो इसको, इससे पहले ट्रैक्टर को खोजते हैं। ट्रैक्टर कहाँ है? ट्रैक्टर कहाँ है? ओ ये रहा ट्रैक्टर। यस, चलो ट्रैक्टर तुम मिट्टी लेने चलो। तुम मिट्टी लाकर इस गड्ढा को भर दो। तो ट्रैक्टर आ गया आ गया आ गया। ट्रैक्टर आ चुका है। मिट्टी भी मिल गया है। हम इसी मिट्टी को ले जाकर वहाँ भरेंगे। ओ नो, इसमें तो कुछ है। क्या है इसमें? क्या है बच्चों? क्या है? ओ नो, ये तो खरगोश है। तुम यहाँ जंगल में क्या कर रहे? छुप रहे थे, तुमको मैंने पकड़ लिया। चलो इस खरगोश को जंगल में छोड़ देते। तुम यहाँ मत रहो, चले जाओ, तुम जंगल में चले जाओ। चला गया खरगोश, चला गया। हम लोग इसी मिट्टी को भर कर ले जाएंगे। चलो ट्रैक्टर तुम टेढ़ा हो जाओ, पीछे हो जाओ। अब इसके लिए तो जेसीपी लाना पड़ेगा। जेसीपी कहाँ है? जेसीपी तो यहीं पे था अभी। जेसीपी कहाँ गया? ये रहा जेसीपी। चलो जेसीपी, जेसीपी आ चुका है। जेसीपी ने मिट्टी उठा लिया है। जेसीपी चलो ट्रैक्टर पर लोड कर दो मिट्टी। ट्रैक्टर अभी अभी पूरा ट्रैक्टर नहीं हुआ। चलो एक बार और उठाओ, मिट्टी लोड कर दो। ट्रैक्टर ने मिट्टी उठा लिया है। फिर से जा ट्रैक्टर लोड करने। चलो इसको गड्ढे में भर कर आते हैं। चलो ट्रैक्टर भाई, चलो चलो चलो, ट्रैक्टर लेके चलो। तुम इसको भरना है। अब कैसे भरेंगे इसको? आ चुका है। चलो ट्रैक्टर तुम ढाला उठाओ। चलो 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 चलो, जो गिर जाओ गिर जाओ गिर जाओ गिर जाओ। ये गिर चुका है। इतना से तो कुछ नहीं होगा, फिर से जाना पड़ेगा। इसके लिए हमको बड़ा बड़ा डंपर देना पड़ेगा। डंपर कहाँ है? डंपर कहाँ है? ओ नो, ये रहा डंपर। चलो हम डंपर लेकर चलते हैं। चलो डंपर तुम चलो, तो इसमें तुमने मिट्टी लेकर आएंगे। इसमें बहुत सारा मिट्टी आएगा बच्चों। चलो अब इसमें मिट्टी लोड करते हैं। इसमें मिट्टी लोड हो चुका है। अब डंपर जाएगा वहाँ पे। चलो चलो, डंपर आ चुका है, डंपर आ चुका है। डंपर कैसे रखेगा? इससे ट्रैक्टर को, सबसे पहले ट्रैक्टर को हटाना पड़ेगा। चलो ट्रैक्टर तुम आगे चले जाओ। अब डंपर आ चुका है, डंपर बैक लो। चलो चलो अब डंपर से इसमें मिट्टी गिराते हैं। चलो ये देखो मिट्टी गिर गया गिर गया गिर गया। ये मिट्टी गिर गया। अभी भी कुछ नहीं हुआ, लगता है थोड़ा और मिट्टी लगेगा इसमें। चलो कोई बात नहीं, फिर से चलते हैं, मिट्टी लेकर आते हैं। हमारा डंपर फिर से जा रहा है। डंपर आ चुका है, फिर इसमें मिट्टी लोड होगा। हमारा जेसीपी मिट्टी लोड कर रहा है। जेसीपी ने मिट्टी लोड कर दिया है। बहुत सारा मिट्टी हो चुका है, तो एक बार और मिट्टी लोड कर लेते हैं। चलो चलो मिट्टी लोड हो जाओ, मिट्टी लोड हो जाओ। मिट्टी लोड हो चुका है। चलो फिर से हम लोग अपने इस डंपर को लेकर चलते हैं। डंपर आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। डंपर आ चुका है। फिर से डंपर अपना ढाला उठाएगा। चलो ढाला उठाओ, मिट्टी गिराओ मिट्टी गिराओ। मिट्टी गिर चुका है। फिर से चलो, लगता है थोड़ी सी और ज़रूरत है। डंपर फिर तुम फिर से चलो। डंपर फिर से आ चुका है। डंपर आ चुका है यहाँ पर। फिर से मिट्टी लोड होगा। चलो चलो चलो, जेसीपी तुम जल्दी से जल्दी मिट्टी लोड करो। डंपर मिट्टी लोड कर रहा है। ये देखो मिट्टी लोड हो रहा है। बच्चों आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। यहाँ पर डंपर में मिट्टी लोड हो चुका है। चलो जेसीपी तुम पीछे आ जाओ। अब फिर से चल पड़े हैं। अब फिर से चला, आ जाओ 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 आ जाओ। और यहाँ पर मिट्टी गिरा दो। यहाँ पर लगता है भर चुका है पूरा। चलो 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 चलो, गिर चुका है। अब ये तो पूरा फुल हो गया। अब इसको तो ये देखो बच्चों, इसको रोड को, अब इसको गड्ढे को बराबर करने के लिए हमारे पास ये क्या है? हमारे पास तो ये मोटरसाइकिल है। चलो इस मोटरसाइकिल से रोड को बराबर कर देते हैं। चलो चलो, रोड सही हो जाओ, रोड सही हो जाओ। रोड अब एकदम बन चुका है।
इसमें आराम से बस जा सकती है। चलो चलो तुम्हारा काम हो चुका है। अब सबसे पहले हम बस को ले जाएंगे इसमें से। चलो बस आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बस आ चुका है, बस जा रहा है। तो गड्ढा एकदम भर चुका है, इसमें कुछ नहीं होगा, बस भी चला गया। चलो डंपर अब तुम भी आ जाओ। डंपर ट्रक भी आ रहा है, डंपर भी आ गया, डंपर को भी कुछ नहीं हुआ, डंपर भी चला गया। अब क्या हुआ, अब ये रहा जेसीबी। चलो अच्छा, आप जेसीबी तुम लोग भी इस चलो चैनल को इसमें जो है। सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं कल जेसीबी आपके भी लिए जा फिर रहा है, वीडियो लेकर जेसीबी भी चला आऊँगा। गया, जेसीबी को भी थैंक कुछ नहीं यू। हुआ।